दोस्तों हमारे पास आज ये 22 इंच की एलसीडी आई है, जिसमें प्रॉब्लम यह है कि इसमें आवाज़ नहीं आ रही। पिक्चर ठीक आ रही है लेकिन आवाज़ नहीं आ रही। ये मैं आपको रिमोट से ऑन करता हूँ और दिखाता हूँ इसमें क्या प्रॉब्लम है। ये देखें दोस्तों, एलसीडी ऑन हो चुकी है और इसमें मैं वीडियो प्ले करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि इसमें साउंड नहीं आ रहा। ये देखें दोस्तों, सॉन्ग चल रहा है, प्ले है, आवाज़ भी इसकी खुली हुई है लेकिन इसमें आवाज़ नहीं आ रही। तो दोस्तों इसको खोलते हैं और चेक करते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। दोस्तों इसमें मैं पावर देता हूँ और इसका ये साउंड आईसी है। इस पर हम वोल्टेज चेक करेंगे कि आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। 12 वोल्ट इस पर आएंगे तो आवाज़ आएगी। तो ये रेड लाइट ऑन हो चुकी है और इसको मैं रिमोट से ऑन करता हूँ। ये दोस्तों इसमें सॉन्ग प्ले करते हैं और साउंड आईसी पर काम करते हैं कि उसमें क्या प्रॉब्लम है। ये देखें दोस्तों, सॉन्ग चल रहा है और इसमें वीडियो आ रही है, आवाज़ नहीं आ रही है। ये मैं ब्लैक पिन को ग्राउंड कर लेता हूँ और ये आईसी के ये 1, 2 और ये 3, ये जो 3 नंबर पिन है इस पर 12 वोल्टेज आने चाहिए, जो कि 11.30 आ रहे हैं तो ठीक है, 12 ही हैं। और इसके साथ वाला जो पॉइंट है इस पर भी 12 वोल्टेज आने चाहिए, जो कि दोस्तों इस पर वोल्टेज नहीं आ रहे। तो इसमें ये प्रॉब्लम है दोस्तों कि इसके 3 नंबर पिन में तो आ रहे हैं वोल्टेज, लेकिन इसके साथ वाली पिन पर वोल्टेज नहीं आ रहे, जो कि आने चाहिए तो साउंड आएगी। ये देखें दोस्तों, मैं इसको अभी टच करूँगा तो आवाज़ आएगी। ये दोनों पॉइंट को मैं आपस में टच करता हूँ तो इसमें आवाज़ आएगी। ये देखें दोस्तों, ये मैं इसको टच कर रहा हूँ और आवाज़ आ रही है। और अब मैं ये जैसे ही इसको छोड़ता हूँ तो साउंड चला जाता है। मैं दोबारा से टच करके आपको दिखाता हूँ कि ये देखें, इसको टच करेंगे और आवाज़ आएगी। ये देखें दोस्तों, आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम है कि साउंड आईसी हमारा जो है ना वो ख़राब है, लेकिन इसका जो है ना हम इन 2 पॉइंट को शॉर्ट कर देते हैं तो हमारा जो मसला है ना वो हल हो जाएगा। ये देखें दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो 2 पॉइंट हैं ये दोस्तों पॉइंट मैंने शॉर्ट कर दिए हैं। अब मैं दोबारा इसको पावर देता हूँ और मैं दिखाता हूँ आपको कि हमारा मसला हल हुआ है कि नहीं। ये मैं रिमोट से इसको ऑन करता हूँ। ये देखें दोस्तों, हमारा जो मसला है वो हल हो चुका है। अब इसमें डिस्प्ले और तस्वीर के साथ आवाज़ भी आ रही है। तो दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी नए आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।